दोस्तों, आपका स्वागत है हीरोआर टेकचंद चैनल पर। आज हम आपके लिए जानकारी लेकर आए हैं एक वर्लपूल वॉशिंग मशीन के बारे में। आप देख सकते इसका जो वेट है, जो ये 7 kg वॉशिंग मशीन है, 7 kg की। ये सिविल में लगभग आप लोगे तो आपको 13,000 रुपये की मिलेगी। और अगर आप फौज में हो, आर्मी पर्सन हो या कोई भी डिफेंस पर्सन हो तो आपको ये मात्र 10,000 रुपये में मिलेगी। आपके लिए हम इसके बारे में जानकारी लेकर आए हैं। आप देख सकते हैं इसमें क्या क्या खूबी है, क्या क्या है। इसमें देख सकते हैं आप बटन दिया गया है। इसमें जो वॉशिंग है वो 4 मिनट के लिए, 5 मिनट के लिए और 10 मिनट के लिए, या अगर आपको हैवी कपड़े धोने हैं तो उसमें 15 मिनट के लिए आप इसमें सेट कर सकते हो। ये ऑफ़ का बटन है। इधर ये आप 4 मिनट के लिए देख सकते हो, 5 के लिए, ये 10 के लिए दिया गया है और ये 15 के लिए दिया गया है। उसके बाद ये जो दूसरे नंबर वाला बटन आपको दिख रहा है, आप देख सकते हैं अगर जिस टाइम आप कपड़े वॉश करें